तुर्की और सीरिया में एक साथ आए भूकंप ने हजारों जिंदगियां तबाह कर दी। तुर्की में सबसे ज्यादा मौत हुई। भूकंप से मारे गए लोगों में एक बड़ी तादाद उन लोगों की है जो सीरिया के गृह युद्ध से बचकर तुर्की आए थे। जीते जी अपने देश को छोड़ने को मजबूर हुए इन लोगों को मौत के बाद सीरिया वापस ले जाया जा रहा है, अपने वतन की मिट्टी में दफन होने के लिए। देखिए बीबीसी संवाददाता नफीसे कोहनवाड की रिपोर्ट। अपनों को विदाई देती एक माँ। वो रोते हुए कह रही है, एक दूसरे का ख्याल रखना। आयशा के 3 बच्चों और 2 नाती पोतों के शव इन बैग्स में हैं। तुर्की के अंताकिया शहर में एक बिल्डिंग गिरने से इन सब की मौत हो गई। वो, उनके पति और एक 4 साल की पोती बस इस भूकंप के बाद जिंदा बचे हैं। अब इनके शव को तुर्की से सीरिया भेजा जा रहा है। ये परिवार कुछ बेहतर होने की उम्मीद में सीरिया के इदलिब से तुर्की शिफ्ट हुआ था। हम जंग से भागे पर भूकंप ने हमें तबाह कर दिया। हम सुबह से यहाँ हैं और कुछ ही घंटों में हमने देखा कि कम से कम 6 ट्रक शवों को लेकर सीरिया की ओर दाखिल हुए हैं। इधर बॉर्डर से 40 किलोमीटर दूर अंताकिया में आयशा का रूम अब कुछ ऐसा दिखता है। अली की हाल ही में आयशा की एक बेटी के साथ सगाई हुई है। जब भूकंप आया उस वक्त अली अपनी मंगेतर के साथ वीडियो कॉल पर थे। मुझे पता नहीं था कि मैं उससे आखिरी बार बात कर रहा हूँ। जब भूकंप आया तो वो घबराकर मेरी ओर ही देख रही थी। मैंने उसे भागते हुए देखा। उसने फ़ोन हाथ में ही पकड़ रखा था, लेकिन उसके बाद नेटवर्क चला गया, बिजली कट गई। अली के पास शोक मनाने का भी समय नहीं। वो सीरिया की उस टीम का हिस्सा हैं जो अपने देश के दूसरे लोगों को ढूंढने की कोशिश में जुटे हैं। इन लोगों पर दोहरी मार पड़ी है। उनके अपने देश में भूकंप ने काफी तबाही मचाई है। अब ये लोग खुद को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। हम सबको सीरिया के बारे में सोचना चाहिए। वहाँ न बिजली है न साफ पानी, सबके घर तबाह हो चुके हैं। यहाँ आयशा के लिए एक और दुखद खबर आई है। परिवार के आखिरी गायब सदस्य का शव मिल चुका है। आयशा के दामाद 10 दिन से लापता थे।